अस्सलाम वालेकुम। कैसे जनाब? ठीक ठाक है। प्राइम इन्वेस्टमेंट से वकास सलाम आपसे मुखातिब हूँ। लास्ट अपडेट के मुताबिक ये आप देख सकते हैं, अब इस वक्त न्यू अपडेट जो मैं आपको दे रहा हूँ, ये तमाम उस टाइम ये ट्रैक्टर के ज़रिए मलबा बिछाया जा रहा था और डेवलपमेंट का काम अभी भी तेज़ी से जारी है। ये देख सकते हैं आप, रोलर चल रहा है रोड की लेवलिंग के लिए और ये वर्किंग आपके सामने है। आप देख सकते हैं तमाम वहाँ तक जो हमारी साइड तक जो है वो तकरीबन सारा जो है वेल कारपेटेड रोड जो है इंशाल्लाह ताला आपको मिलेगा कुछ ही दिनों के अंदर। मज़ीद जो है इंशाल्लाह ताला आपको अपडेट्स कर दी जाएगी।